જયરાજસિંહ જાડેજા ઉપર આરોપ લાગે છે પિતા આરોપ લગાવે છે કે જયરાજસિંહ જાડેજાએ આ કાવતરું કર્યું છે અને તેના લીધે મારા દીકરો મોતને ભેટ્યો છે અને તેને લઈને જ ગુજરાત હાઈકોર્ટમાં પણ સુનાવણી થવાની છે અને જે રાજકુમાર ઝાટના છે તે અડધા સીસીટીવી ફૂટેજ પણ બહાર નથી આવ્યા તે સીસીટીવી ફૂટેજ બહાર કેમ નથી આવ્યા તેને લઈને પણ સવાલો ઉઠ્યા છે અને આ મામલો રાજકુમાર ઝાટનો જે છે તે રાજસ્થાન સુધી ગુંજ્યો હતો અને રાજસ્થાનના નાગોરના સાંસદ જે હનુમાન બેનીવાલ છે તેમણે કહ્યું છે કે જે બાહુબલી છે જયરાજસિંહ તેમણે જો હત્યા કરાવી હશે તો અમે તેના ઘરનો પણ ઘેરાવો કરીશું જો હત્યા હશે તો અમે છોડીશું નહીં શું કહી રહ્યા છે હનુમાન બેનીવાલ તમે તેને પણ સાંભળી લો चला लेना गोली जो भी होगा हो जाएगा मरना तो सरकार झुकी और आपकी जेलें कार कराई जब देश की पहलवान बेटिया न्याय के लिए उम्मीद लगा के बैठी थी कि हमारा कौन सा भाई हमें न्याय दिलाएगा देश के अंदर नागौर का सांसद हनुमान बेनी वाला आपका भाई उन हरियाणा की पहलवान बेटियों को न्याय दिलाने सबसे पहले जंतर मंत्र पे गया तमाम जगह जहां भी देश में आवश्यकता पड़ेगी गुजरात में जिस तरह राजकुमार जाट की हत्या हुई अगला कार्यक्रम गुजरात का ही बना रहा हूं उस बाहुबली को देखेंगे जिसका दिमाग बहुत खराब हो गया उसको घर से खींच के उसको सलाखों के पीछे डलवाएंगे ये मेरा आपसे वादा है अगर हत्या हुई है तो अब मेरे पास टाइम नहीं न कहा जाऊंगा तो आज भी तो अकेला अभी तो भेग रहा हूँ देखते फेगते जाऊंगा कल मैं रिया में बजरी माफिया के खिलाफ लड़ूंगा परसों तो तो मुझे और कहीं लड़ता देखोगे राजस्थान बहुत बड़ा प्रांत है ये राजस्थान के दो तीन स्टेट हो जाते ना तो, तो कभी की हमारी सरकार बन जा बारह <laughs> सौ बारह सौ किलोमीटर और हजारों हजारा, हजारा हजार हजार किलोमीटर लंबा चौड़ा स्टेट સાથે જે જયંત મોડ છે તેમણે પણ કહ્યું છે કે આ તપાસ સીબીઆઈ ને સોંપવામાં આવે અને અમે મંત્રી અને વડાપ્રધાન ને પણ ચિઠ્ઠી લખીને કહ્યું છે કે આ તપાસ સીબીઆઈ ને સોંપવામાં આવે અને તેમના તમામ સીસીટીવી ફૂટેજ છે તે પણ જાહેર કરવામાં આવે અને તે સાબિત કરવામાં આવે કે જે રાજકુમાર જાટ છે તેનું મોત શાના લીધે થયું છે શું કહેવા છે જયંત મોર તમે તેના પણ સાંભળ્યું યુપીએસસી ছাত্র રાજકુમાર જાટ કો ન્યાય دلانے کے لیے लगातार 120 दिन से जो મરુ સેના જો ફાઉન્ડેશન ہے ہمارا اس બોર અમારી پوری ટીમ ਇਸ ન્યાય کے لیے ہم لوگ لڑ رہے ہیں اس کے لیے ہم نے तमाम देश भर के जितने भी नेता हैं गुजरात के जितने नेता हैं राजस्थान के हर नेता से हमने यह चिट्ठी गृह मंत्री और प्रधानमंत्री जी को लिखा है कि इस मामले की सीबीआई जांच हो कल भरतपुर के अंदर नागौर सांसद हनुमान बेनीवाल जी ने भी जाट आरक्षण रैली में कहा है कि यदि इस राजकुमार जाट को यदि सीबीआई जांच इस मामले की नहीं होती और यदि इसमें न्याय नहीं मिलता है तो हम लोग राजकोट जाएंगे चाहे गोंडल में उस जो स्थानीय जो भाजपा विधायक का, का जो पुत्र और जो पूर्व विधायक जयराज सिंह जडेजा का चाहे घेराव करना पड़े बड़ी संख्या में हम लोग जाएंगे इस मामले की शुरुआत 2 मार्च को देर रात्रि जो गोंडल के जो विधायक गीतिबाज पटेल हैं जो भाजपा से हैं लगातार बाहुबली परिवार है इनका इनके घर पे संदिग्ध परिस्थितियों में इसके साथ में मारपीट हुई और उसके बाद में इसकी मौत हो गई इस मामले को लेकर लगातार हम लोग हाईकोर्ट के अंदर भी हमने इसके लिए पिटीशन डाल रखी है और हाईकोर्ट के अंदर भी हमें चौदह जुलाई की डेट मिली है जिसमें अभी पिछले डेट के ऊपर हाईकोर्ट ने पुलिस से को नोटिस इशू किया है और पुलिस से डायरेक्शन मांगा है पूरे मामले की जो भी प्रोग्रेस रिपोर्ट है वो हाईकोर्ट ने तलक टिप्पणी करते हुए इस मामले के अंदर मांगा है नौ मार्च को 2025 को इसकी जो मोर्चरी के अंदर संदिग्ध परिस्थितियों में जब राजकुमार जाट की जो शव मिला तो उसका पुनः मेडिकल करवाने पर उसके शरीर पर बयालीस चोटों के निशान मिले थे और इसके बाद में हमने यहाँ भीलवाड़ा में उपखंड मुख्यालय के ऊपर पूरे दिन प्रदर्शन किया उसके बाद में जिला मुख्यालय के ऊपर भी हजारों की संख्या में एक बहुत बड़ा आंदोलन करके हमने सरकारों का गुजरात और राजस्थान की सरकारों का ध्यान आकर्षण किया था इस मामले में लगातार हनुमान बेनीवाल जी ने भी सत्ताईस मार्च दो को शून्यकाल के अंदर लोकसभा के अंदर अंदर उन्होंने इस मामले की सीबीआई से जांच करने की पुरजोर तरीके से मांग की थी और लगातार हनुमान बेनीवाल जी इस मामले में मांग करते आ रहे हैं और हमारा तो जो गुजरात की जो गवर्नमेंट है उससे हमारे तो यही सवाल है कि जब राजकुमार जाट की एफआईआर क्यों नहीं दर्ज की गई उसके पिता की फरियाद क्यों नहीं ली गई जब डेड बॉडी लावारिस मिली और वो वहाँ पे जो संदिग्ध गाड़ियों का जो मूवमेंट दिखाया डेढ़ सौ प्लस जो कैमरों की जो रिकॉर्डिंग थी वो इनके परिवार को क्यों नहीं दिखाई गई जो सी जो फुटेज जो इनके घर पर थे जो आए हैं बाहर जिसके अंदर इसके को घेर रखा है इसके सुरक्षाकर्मियों में उन सी फुटेज को पुलिस वाले क्यों नहीं दिखा रहे और जब पूरा राजस्थान के चालीस से ज़्यादा नेताओं ने और जब हनुमान बेनीवाल सरी के जैसे नेता जब न्याय की मांग कर रहे हैं तो गुजरात के गृह मंत्री और गुजरात की सरकार और गुजरात की पुलिस मामले के अंदर एफ आई दर्ज क्यों नहीं कर रही और चार मार्च को इनके पिता रिपोर्ट लिखाने गए पाँच मार्च मार्च को एसपी के पास में जाते हैं वहाँ के चार मार्च से सिविल हॉस्पिटल में डेड बॉडी पड़ी है लेकिन स्थानीय मिसिंग पोर्टलों के ऊपर इनकी डेड बॉडी को दिखाया नहीं गया राजकुमार की और नौ मार्च मार्च को जब प्रेशर पड़ जाता है जब पूरा का पूरा मीडिया का और उस टाइम पे ये कहते हैं कि सिविल हॉस्पिटल में एक संदिग्ध डेड बॉडी मिली है उनके परिवारजनों को सौंपते हैं तो बहुत से इस मामले में सवाल हैं और पूरे मामले में हम पुरजोर तरीके से अभी भी हम लोग मांग कर रहे हैं कि इस मामले की क्योंकि ये मामला एक यूपीएससी की परीक्षा की तैयारी करने वाले एक बच्चे का ये मामला उन मारवाड़ियों का जो राजस्थान से बाहर जाके गुजरात के अंदर जो बिजनेस कर रहे हैं ये मामला उस गरीब परिवार का है और इसकी मामले की

આ અંગે તમારું શું કેવું છે કમેન્ટમાં તમારા પ્રતિભાવો ચોક્કસથી જણાવજો પલ અપડેટ મેળવવા નવજીવન ન્યૂઝ જોતા રહો વૈષ્ણવ